से बहुत लगाव मेरे इससे। अब तो मेरे सारे बच्चों की शादी इसी से हुई है, इसी से, इसी कमाई से। मोर लगा देंगे। कंपनी तो बंद हो गई, कंपनी जो बंद होनी थी वो तो हो चुकी है, कंपनी बंद तो हो चुकी है इसकी। नहीं लेकिन ये जो चल रहा है ना मेरा वाला, ये चलता ही रहेगा अभी। तो मिस्त्री है इसके भी, इस डिपार्टमेंट में सारे जब चल रहा है चला रहा हूँ। ये जो टाइपराइटर है बिल्कुल ही बंद हो गए हैं, ये बनना ही बंद हो गए हैं। रीबिल्टेड आइटम जो है, पार्ट्स जो है वो लेने पड़ते हैं, तो वो कॉस्टली मिलते हैं। उनके रिपेयर चार्जेस भी बढ़ गए हैं मैकेनिक के। मौका देख रहे हो। बहुत मुश्किल पड़ता है मुझे तो, 2-2 3-3 दिन लग जाते हैं एक मशीन बनाने में। कोई पुर्जा नहीं मिलता, उसको रिपेयरिंग करके बनाता हूँ खराद से, खरादिए से बनवाते हैं, उसको ढलवाते हैं, फिर पुर्जा बनता है, उस पर उसको टेम्पर दिलवा के लाते हैं, फिर बनती है मशीन। अब ये मशीन आई है देखो, ये नहीं पता अभी तो तेल में भीजेगी है, तो परसों ही आई है मेरे पास। है डिमांड अभी भी, क्योंकि कंप्यूटर की कई जने बताते हैं कि हम जो पुराने रिकॉर्ड रखते हैं ना वो उड़ जाते हैं। जैसे प्रेस रिपोर्टर आते हैं मेरे पास, जैसे राइटर लोग आते हैं, वो कहते हैं यार प्लीज़ माय हेल्प, ये हमारी मशीन कर दो, हम रिकॉर्ड को रखेंगे, और उसकी शाई उड़ जाती है हमारी। जाके तो मैं कुछ ला दूँ, कहाँ से क्या बता दो, कहाँ से मिल जाएगी आपको। आपके हाथ अभी भी आपके हाथ अभी भी वैसे चल रहे हैं। जल्दी जितनी जल्दी आप अपने मुंह से हम काम ना करें उस पर, लेकिन हमारे सीखने के लिए बेटर यही रहेगा कि आज हम अब करें तो हम सबसे पहले उसी पे सीखें। अगर किसी को टाइपिंग अच्छी सीखनी है और अच्छी स्पीड इंक्रीज़ करनी है, वो चाहता है कि हर कंपनी में उसको जाना जाए और हर एक चीज़ है, तो उसकी स्पीड के लिए, लेवल के लिए एक टाइपराइटर सबसे पहले बहुत ज़रूरी है। फ्यूचर तो ब्राइट तो नहीं कह सकता, क्योंकि जिस तरह आजकल लोगों का जो रुझाव है
वो कंप्यूटर्स की तरफ ही है, बट फ्यूचर थोड़ा डीप एंड डार्क। जब खत्म हो हम ही खत्म हो लेंगे तब तक तो। अभी तो है 4-5 साल तो है ही, अभी 4-5 खत्म होता नहीं है अभी, तब तो हमारी उम्र भी इतनी हो ली है।